start this. So we know variable job is to store some data. Variable job is to store some data. Right? Now, what is the type of variable we have? It is going to store some kind of data. So based on the content it carries, we have two types of variables. So what are the two types of variables we have? Based on the content it carries, based on the content it holds. Primitive variable and reference variable. So primitive variables will store primitive data and reference variables will store reference or a reference of an object, address of an object, right? And then based on the uses, we have three categories. What I am saying, based on the one content it carries, we have based on the content. So based on the content, we have two categories, that is primitive and we have a reference based on the content it has. Then based on the usage, based on the usage, based on the usage. So what usage? So if you want to store object specific information means, now let's say all of us are objects. Now we have to store our own data. Let's say we are having a voter application. Now we are all of us are voters, so everyone will have their own data, first name, last name, voter ID, Aadhaar number. So this is our own data. Everyone will have their own data. So this is object specific information. For that we go with the instance. Instance specific, we are talking about I. This is individual data. This is individual data. Instance means this is a individual object specific. This is object specific. So if you want to store data, आपको कौन सा डेटा रखना है? ऑब्जेक्ट स्पेसिफिक, जो ऑब्जेक्ट के लिए यूज होता है. हर एक ऑब्जेक्ट के लिए अपना अपना रिकॉर्ड्स होगा, जैसे बैंक अकाउंट. सो एवरी वन हैज द बैंक अकाउंट, दे विल हैव अकाउंट नंबर, कस्टमर आईडी, फर्स्ट नेम, लास्ट नेम, बैलेंस. सो दिस इज विद एवरी वन. सो एवरी अदर कस्टमर नीड्स टू स्टोर दिस डेटा. सो दैट डेटा वी स्टोर विद द इंस्टेंस वेरिएबल. नाउ समटाइम लेट्स से आई वांट टू मेंटेन द कॉलेज नेम, और लेट्स से फॉर द वोटर एप्लीकेशन, फॉर दी सिटीजन्स, फॉर एवरी सिटीजन द सिटीजनशिप विल बी इंडियन. दैट इज समथिंग कॉमन. सो दैट डेटा विच इज कॉमन वी स्टोर विद द हेल्प ऑफ स्टैटिक. स्टैटिक स्टैंड फॉर इट इज नॉट गोइंग टू चेंज फ्रॉम वन ऑब्जेक्ट टू अनदर ऑब्जेक्ट. सो दिस इज समथिंग कॉमन. दिस इज कॉमन अक्रॉस ऑल ऑब्जेक्ट्स. सो वी हैव सेकेंड कैटेगरी दैट इज कॉल्ड एज स्टैटिक वेरिएबल. एंड थर्ड वी हैव दैट इज लोकल. सो लोकल वेरिएबल्स आर द वेरिएबल्स विच विल स्टोर द डेटा. नाउ लोकल वेरिएबल्स विच विल स्टोर टेम्पररी कैलकुलेशंस. टेम्पररी कैलकुलेशंस, राइट? सो वी नो दैट. नाउ पे अटेंशन केयरफुली. सो ऑल दीज इंस्टेंस वेरिएबल, स्टैटिक वेरिएबल, लोकल वेरिएबल, नो दे कैन बी प्रिमिटिव वेरिएबल, दे कैन बी रेफरेंस वेरिएबल. स्टैटिक वेरिएबल्स कैन बी ऑल्सो प्रिमिटिव वेरिएबल, दे कैन बी रेफरेंस वेरिएबल. लोकल वेरिएबल्स कैन बी प्रिमिटिव वेरिएबल एज वेल एज दे कैन बी रेफरेंस वेरिएबल. सो वी हैव दीज मेनी टाइप्स ऑफ वेरिएबल्स. सो वेरिएबल्स कैन बी इंस्टेंस, स्टैटिक, लोकल. नाउ इंस्टेंस वेरिएबल कैन बी प्रिमिटिव वेरिएबल, इट कैन बी reference variable. Similarly, static variable can be primitive variable, this can be reference variable. Local variable can be primitive variable, this can be also reference variable. So we have these many different types of variables. We have these many different types of variables, right? Okay, so we know now these are how many types of categories. Now we have, let's say, six types of variables we have. Six types of variable. What are these six types of variables we have? Instance, primitive variable. Instance, reference variable. That is static, primitive variable. Static, reference variable. Local, primitive variable. Local, reference variable. So these are the different types of variables we have.
Now, we have clear differentiation between all of these: instance, static, and local. So they must be stored in some memory. They will be stored in some memory, right? So which memory are they will be stored? Instance variables. Instance variables will be stored inside heap memory area. Static variables will be stored inside class or method memory area. Then local variables will be stored inside the stack memory area. They will be stored inside the stack memory area. Yes. So because the reason being why they separate this for easy accessing the, now let's say we do not put everything in one memory block. So the block is divided into multiple parts. So we have heap memory area, then we have stack memory area, then we have class or method memory area. So we have done this segregation. We means that the Java people already done the segregation of the data, segregation of memory. So they have decided that these variables will be sitting in this particular memory area. These particular your static variables will be sitting in this particular class or method memory area. So for their easy organization purpose, they have stored the variables in different parts. So why we have local variables inside the stack, I will get to that. Case, मतलब ये स्टैक वेरिएबल्स आपके जो लोकल वेरिएबल्स हैं वो स्टैक मेमोरी में ही क्यों है, स्टैक मेमोरी में क्यों है, ठीक है? तो अभी लेट्स से इन अ प्रोग्राम यू हैव मल्टीपल मेथड्स. अभी मेथड्स वंस वी नो दैट दैट टाइम आई विल एक्सप्लेन यू द मेथड एग्जीक्यूशन स्टैक क्या होता है. मेथड एग्जीक्यूशन स्टैक मतलब अभी मेरे पास 10 मेथड है मेन मेथड जैसे और 10 मेरे पास मेथड्स हैं. तो अभी मेन मेथड से आप कोई मेथड कॉल करते हो, लेट्स से M1 से कोई दूसरा M2 मेथड कॉल करते हो, M2 से M3, तो ऐसा चेन होता रहता है, राइट? तो अभी मुझे करंटली पता होना है कि अभी करंटली कौन सी मेथड चल रही है, व्हाट इज द करंटली एग्जीक्यूटिंग मेथड. तो उसे मेंटेन करने के लिए एक स्टैक बनाया जाता है. लेट्स से आपका एक ऐसा स्टैक बन जाएगा, पहली वहाँ पे एंट्री होती है मेन. लेट्स से मेन ने कॉल किया M1 को, M1 ने कॉल किया M2, राइट? ऐसे जितना भी नेस्टिंग करना है कर सकते हो. लेट्स से M2 का एग्जीक्यूशन खत्म हो गया तो ये स्टैक से डिलीट होगा, फिर कंट्रोल आएगा M1, M1 भी कंप्लीट हो गया तो डिलीट होगा, और लास्टली मेन मेथड कंप्लीट हो गया मतलब आपका प्रोग्राम एग्जीक्यूशन खत्म हो गया, उस टाइम पे ये स्टैक मेमोरी खाली हो जाएगा. तो ये मेन वेरिएबल्स इसके अंदर क्यों, क्योंकि जो वेरिएबल का लोकल वेरिएबल का डेफिनेशन आप देखोगे तो लोकल वेरिएबल्स आर दी वेरिएबल्स विच आर क्रिएटेड इनसाइड द मेथड, इनसाइड द कंस्ट्रक्टर, इनसाइड द ब्लॉक. मतलब जो वेरिएबल्स आप एक मेथड के अंदर लिखते हो लोकल लोकल है, दे आर लोकल टू दैट पर्टिकुलर मेथड, क्योंकि उस काम करने के लिए आपको जो भी लोकल डेटा चाहिए तो वो डेटा किसका लोकल है, उस पर्टिकुलर टास्क के लिए, राइट? आप लेट से कोई टेम्पररी कैलकुलेशन कर रहे हो, उसका वेरिएबल का नाम है ए, दूसरा ए को टास्क कर रहे हो, वहां पर भी आपको लेट से आपने कोई वेरिएबल क्रिएट कर दिया ए, तो दीज आर टू डिफरेंट वेरिएबल्स. वो मेथड का अलग ये वेरिएबल हो गया, इस टास्क के लिए अलग हो गया. तो ये दोनों अलग अलग है, नाम भले ही सेम है लेकिन वो उनका एंट्री अलग होगा, दो डिफरेंट वेरिएबल्स हैं. लेट से मैंने मेन में एक वेरिएबल बनाया ए और M1 के अंदर भी ए, तो ये दीज आर टू डिफरेंट, दे आर स्टोर्ड इन डिफरेंट मेमोरी एरियाज. एक मेन रिलेटेड एक मेमोरी एरिया हो गया, M1 के रिलेटेड एक स्टैक का एंट्री बन गया, तो यहाँ पे उसका वैल्यू रहेगा. वी विल कम टू दैट वंस वी नो द मेथड पार्ट, वी विल कम टू दैट ये कैसे एग्जीक्यूशन होता है. तो जो भी एक मेथड के रिलेटेड जो भी वेरिएबल्स है उसके साथ वो बंच में रहेंगे मेन मेथड के अंदर. लेट से आपने दूसरा कोई मेथड बनाया तो उसके रिलेटेड जो भी वेरिएबल्स आप बना रहे उसके अंदर, तो एक उसके रिलेटेड एक एंट्री होगा, राइट? अभी वो वेरिएबल्स कब डिलीट होंगे, कब क्रिएट होंगे, जैसे कोई मेथड कॉल करते हो, मतलब वेरिएबल कब क्रिएट होता है? अभी आप कोई हेलो वर्ल्ड प्रोग्राम लिखते हो, मेन मेथड होता है उसके अंदर, कंट्रोल कहाँ पे आता है? मेन मेथड पे. मतलब जब कॉल होता है तभी आपके वेरिएबल्स क्रिएट होंगे, मेन मेथड जब कॉल होता है तभी आपके वेरिएबल्स कॉल होंगे, राइट? कॉल होंगे मतलब क्रिएट होंगे. तो वैसे ही कोई भी मेथड के अंदर के वेरिएबल्स कब क्रिएट होंगे, जब मेथड कॉल होगा, राइट? तो लोकल वेरिएबल्स कब क्रिएट होंगे, जब मेथड कोई कॉल होगा. और वेरिएबल्स कब डिलीट होंगे,
जस्ट जैसे मेथड का एग्जीक्यूशन खत्म, वैसे उसके अंदर जो भी वेरिएबल्स है सारे डिलीट हो जाएंगे। तो ऐसे बहुत सारी मेथड्स हो सकते हैं, तो हर एक मेथड में सेम वेरिएबल का नाम हो सकता है, यस वी कैन हैव राइट। तो लोकल वेरिएबल क्या होता है, वी विल कम टू दैट। फर्स्ट ऑफ ऑल वेरिएबल, अभी क्लास में देख के कोई वेरिएबल आपको क्रिएटेड दिखाई दे रहा है तो उसको कैसे आइडेंटिफाई करोगे? अभी हमें पता है कि यूसेज पता है, टाइप्स पता है कि वेरिएबल कितने सारे टाइप्स का है, क्लास के रिलेटेड जो भी मतलब ऑब्जेक्ट रिलेटेड जो भी डेटा है इंस्टेंस में रखेंगे, टेम्पररी कैलकुलेशन लोकल में रखेंगे, फिर जो भी कॉमन डेटा है हम उसको स्टैटिक वेरिएबल में रखेंगे। लेकिन अभी हमने बस थेरोटिकली देखा ही है, अभी वेरिएबल कहाँ पे क्रिएट होगा, कैसे क्रिएट होगा, वील सी दैट। ठीक है, अभी एक क्लास है आपके साथ, क्लास उसका नाम है लेट से कोई ए, इसके अंदर बहुत सारे मेथड्स हो सकता है। जैसे मेन मेथड है आपका, फ्रॉम डे वन वी हैव बीन कोडिंग इनसाइड द मेन मेथड। अभी मेन मेथड के अंदर जो भी आप वेरिएबल क्रिएट करते हो ना, अभी तक हमने जो भी वेरिएबल क्रिएट करे मेन मेथड के अंदर ही क्रिएट करे थे, इंट ए इक्वल टू 100, बी इक्वल टू 200। सो व्हाट इज देयर कैटेगरी, इनको मैं क्या नाम दूँ? व्हाट इज देयर कैटेगरी, विच कैटेगरी दे फॉल इन टू? दे आर लोकल वेरिएबल्स, दे आर लोकल वेरिएबल्स, लोकल परफेक्ट, सो लोकल प्रिमिटिव वेरिएबल्स। तो ये हो गया लोकल, तो आपको कोड में दिख के समझ में आना कि ये कौन से कैटेगरी का वेरिएबल है। तब ये कौन से मेमोरी में रहेंगे, स्टैक, दे विल बी सिटिंग इनसाइड द स्टैक। ठीक है, लोकल वेरिएबल आपके मेथड के अंदर, आपके ब्लॉक के अंदर कहाँ कहाँ हो सकते हैं, आपके लोकल वेरिएबल्स कहाँ कहाँ दिख के आपको समझ में आएगा, मेथड के अंदर, ब्लॉक के अंदर या कंस्ट्रक्टर के अंदर? कंस्ट्रक्टर भी ऐसे मेथड जैसे ही होगा। तो इन तीनों के अंदर कोई वेरिएबल होगा तो उसे आप बोलोगे लोकल, लोकल उस पर्टिकुलर मेथड के लिए। तो ये हो गया लोकल वेरिएबल। व्हाट इज लोकल वेरिएबल, अ वेरिएबल विच इज क्रिएटेड इन साइड अ मेथड, इन साइड अ कंस्ट्रक्टर, इन साइड अ ब्लॉक, इट इज कॉल्ड एज लोकल वेरिएबल। नाउ लो, नहीं सब कुछ तो पहले क्लास के अंदर है, लेकिन क्लास के अंदर मेथड्स हो गए, तो मेथड के अंदर या कंस्ट्रक्टर के अंदर या ब्लॉक के अंदर, तो उसे आप बोलोगे लोकल वेरिएबल। अभी दो वेरिएबल बाकी है हमारे, इंस्टेंस वेरिएबल और स्टैटिक वेरिएबल। ये सारे वेरिएबल्स, स्टैटिक वेरिएबल एंड लोकल, इंस्टेंस एंड स्टैटिक वेरिएबल, दे विल नॉट बी क्रिएटेड इन साइड अ मेथड, इन साइड अ कंस्ट्रक्टर, इन साइड अ ब्लॉक। इसके अंदर होगा तो सीधा से तो उसे आप क्या बोलोगे, लोकल है, मतलब उस मेथड के अंदर है, मतलब वो उस पर्टिकुलर मेथड का लोकल हो गया, तभी ये लोकल वेरिएबल हो गया। अभी आप इंस्टेंस वेरिएबल और स्टैटिक वेरिएबल कैसे आइडेंटिफाई करोगे? हाँ, उसको देख के कैसे पता चलेगा ये इंस्टेंस वेरिएबल है, ये स्टैटिक वेरिएबल है? तो वेरिएबल्स विच आर क्रिएटेड इनसाइड द क्लास बट आउटसाइड ऑफ ऑल मेथड्स, ऑल ब्लॉक्स, ऑल कंस्ट्रक्टर। यहाँ पे ऐसे लेट से मैंने यहाँ पे कोई वेरिएबल बनाया, इंट ए इक्वल टू लेट से 1000 एंड इंट बी इक्वल टू 2000, ये कहाँ पर है? आउटसाइड ऑफ ऑल मेथड्स, ऑल ब्लॉक्स, आउटसाइड ऑफ ऑल कंस्ट्रक्टर, एट क्लास लेवल बोल सकते हो, सबसे बाहर, लेकिन क्लास के अंदर। तभी ये वाला ए एंड बी, दीज आर इंस्टेंस वेरिएबल, दीज आर इंस्टेंस वेरिएबल एंड दीज ए एंड बी आर लोकल वेरिएबल, दीज आर लोकल वेरिएबल्स। अभी तीसरा एक कैटेगरी है, कौन सा? स्टैटिक। स्टैटिक भी सबसे बाहर होगा, वो लोकल मेथड के अंदर नहीं होगा, कंस्ट्रक्टर के अंदर नहीं होगा, ब्लॉक के अंदर नहीं होगा, वेयर इट विल बी एट द क्लास लेवल आउटसाइड ऑफ एवरीथिंग। तो स्टैटिक कैसे दिखता है? सिमिलरली सेम लाइक दिस, इंट सी इक्वल टू लेट से 3000, और इसके पहले आप बस लिखते हो एक कीवर्ड कॉल्ड एज स्टैटिक, तो ये बन गया आपका स्टैटिक वेरिएबल। या दैट्स फाइन, यू कैन गेट स्टैटिक इंट सी इक्वल टू 3000। सो व्हाट इज स्टैटिक, बिफोर एनी वेरिएबल इफ यू राइट स्टैटिक, मतलब लोकल वेरिएबल को आप स्टैटिक बना सकते हो क्या? नहीं, वहां पे लिखोगे तो इफ आई राइट यहां पर स्टैटिक, इफ आई राइट स्टैटिक, आप स्टैटिक का मतलब क्या होता है, ये कॉमन है, और आप क्या बोल रहे हो, इसको कहाँ पे लिखा है आपने? मेथड के अंदर। आप स्टैटिक भी बोल रहे हो और मेथड के अंदर भी लिख रहे हो, ये तो कॉन्ट्राडिक्टरी हो गया राइट। तो आपको यहाँ पे आएगा कंपाइल टाइम एरर, यू विल गेट कंपाइल टाइम एरर, आपको आएगा कंपाइल टाइम एरर राइट। ठीक है, पहला क्वेश्चन, व्हाट समझते हैं,
लोकल वेरिएबल, इंस्टेंस वेरिएबल, स्टैटिक वेरिएबल. व्हाट क्वेश्चन कैन समवन एक्सप्लेन मी? व्हाट इज लोकल वेरिएबल? ओके, सो व्हाट क्वेश्चन वी विल सी? सो बेस्ड ऑन द कंटेंट, व्हाट आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ वेरिएबल्स वी हैव? सो फर्स्ट ऑफ ऑल, व्हाट इज अ वेरिएबल? दे विल आस्क यू इन द इंटरव्यूज एंड दे विल ग्रिल यू डाउन ऑन द डिफरेंट टाइप्स. सो इट इज अ नेम गिवन टू अ मेमोरी लोकेशन एड्रेस. एंड व्हाट इज द यूज ऑफ दैट? ओके, कल भी लिखा था क्या हमने? ठीक है. सो यूजिंग वेरिएबल्स वी कैन स्टोर द डेटा, राइट? नाउ बेस्ड ऑन द कंटेंट वेरिएबल हैज, वी हैव टू टाइप्स. व्हाट आर द टू टाइप्स वी हैव? प्रिमिटिव वेरिएबल्स एंड रेफरेंस वेरिएबल्स. परफेक्ट. बेस्ड ऑन द यूसेज, of a variable we have three types: local variable, instance variable and static variable. Tick. Now local variable can be, again local variables can be primitive variables, right? Again we'll talk about this. Now let's talk about the local variable. So everything will be similar for your all the variables. We'll talk about first question is what it is. What is it? It is a variable which is created inside the method or constructor or block or method parameter, constructor parameter. ठीक है, यू विल अंडरस्टैंड एवरीथिंग वन बाय वन. आई एम जस्ट लिस्टिंग डाउन. इट इज अ वेरिएबल विच इज क्रिएटेड इनसाइड द मेथड, कंस्ट्रक्टर और ब्लॉक और मेथड पैरामीटर, कंस्ट्रक्टर पैरामीटर. ठीक है, सो व्हाट क्वेश्चन? वी नो दैट. सो हाउ डू यू आइडेंटिफाई दिस? इफ यू सी अ वेरिएबल विच इज क्रिएटेड इनसाइड अ मेथड और इनसाइड अ कंस्ट्रक्टर और इनसाइड अ ब्लॉक और मेथड पैरामीटर और कंस्ट्रक्टर पैरामीटर, यू कैन 100% से दिस इज अ लोकल वेरिएबल. So why do we use local variable? Why do we use local variable? So we use local variable to store temporary or intermediate results. ठीक है, सो लोकल वेरिएबल्स आर स्टोर्ड इनसाइड द स्टैक मेमोरी एरिया. दे आर स्टोर्ड इनसाइड द स्टैक मेमोरी एरिया. ओके, नाउ व्हेन दे गेट द मेमोरी, व्हेन लोकल वेरिएबल्स विल बी क्रिएटेड? Local variables will be created
एवरी टाइम मेथड कंस्ट्रक्टर और ब्लॉक इज कॉल्ड, लोकल वेरिएबल्स विल बी क्रिएटेड एवरी टाइम मेथड कंस्ट्रक्टर ब्लॉक इज कॉल्ड और इनोक्ड। मतलब जब भी कोई मेथड या कंस्ट्रक्टर कॉल करोगे तो उसके अंदर जो भी वेरिएबल्स होंगे वो कब क्रिएट होंगे, तब। When it will be deleted, local variables will be deleted when method constructor block is completed. When it is complete, they will be deleted. Now, what possible question you can ask for the local variable? What do you think? Local variables can be primitive as well as reference. Okay. Now, how do I use this local variable? How do I use this local variable? We have been using this from day one. What are the variables we have created? These were all local variables that we have created, because most of the variables where we have created inside the method, we have written most of the code inside the main method only. So all of the variables which we created so far are local variables. And very important, local variables will be created inside method only or that constructor or block. Can I access them outside of the method? No, because they are local. So local variables, this is very important, local variables cannot be accessed outside of the method constructor or block. So they will be created inside that particular method only, and they will be used there itself. If you try to access outside of the method, you will not be able to do that. How to use local variables? Create them inside the method and use that inside the same method. Let's try doing that. So if you see here, I have a class, and inside that most of the time we have created a main method. And what are the variables we created here? These are local variables. So local variables. Check. Now if I write int a equal to 100, so this is something a local variable. This is a local primitive variable. What is the type of this variable? So this is a local primitive variable. Now I write string
name equal to, let's say, ABC. So what is this? So this is a local reference variable. This is a local reference variable because string is a predefined class, and we are creating object of string class. This is a way of creating object of string class. ठीक. Now how do I use them? How do I use them? Yes, just like we created our own class. So string is already created class by Java. If you see here, this is the class. Yes. Because this is not a primitive. So string is not a primitive type. 8 primitives. Yes. So we have local primitive variables. So that is, we have, if a variable is of type byte, short, int, long, float, double, char, boolean. If the variable is of this type, we can call it as primitive. And if apart from this anything, it is non-primitive or a reference. Now, how do I use this? I have created the variables inside the method. You use them inside that only. You use that there itself. And we have been using variables inside the method only. We have not created the variable. Now, there is one important interview question. Not interview, but they will try to understand, try to check your understanding of variables. So they will ask you, can I make local variables as static? Can we make local variables as static? इसका मतलब क्या होता है? इस वेरिएबल को आप स्टैटिक लिख सकते हो क्या? You will get compile time. क्यों? So it, if you you are saying two things. Static means this is common for all, and again you are writing that code inside the method. So you are saying it is local and static. So it cannot be both. Either it should be local or it should be static. So you cannot make this as static. So local variables, so static keyword, cannot be used for local variables, otherwise we'll get compile timer. Very clear about all your local variable, everything we try to explain about the local variable. Yes. What if we have a strict method? Yes. So let's say I have, you cannot create a method inside a method. Okay, so see here, I will create another method, public static void display. Right, this is another method, and inside that method also I do everything similarly. This is also local variable. This is also local variable. Now how many variables are there? Now this variable, when this variable will be created, int a equal to 1000, abc, let's say xyz. So these are also variables. So is this same variables or these are different? Different, right? Now when these variables will be created, display. When we call the display method, when these variables will be created, when we call the main method. Now let's say let me call display method. So now control will be given to main method to display. Now their display method will be executed, and then the variables will be created, displayed, and that is end of method. Then these variables will be also deleted. Yes. Right? Now let me run this. So your question, Nodim. So these are two methods. Control will come to main method first. Main method, we create variable print, and then we call the display method. Then control will come to display method. These variables will be created, printed, that is end of method. Then these variables will be deleted. Control will go back to main method, and then that is end of your program.
see 100 ABC 1000. That display is on line 11. If you call it on line 8, it will be interesting. So if I call this, you can call it anywhere. Yeah. Okay. So what will happen? So I will write here one line, display method. Yes. Yeah. So what happens now? You create a variables which are related to main method. Then control comes to display method. Display will be printing this display method. Then two variables will be created, and these will be printed. Then again, these variables will be created. Now they will be deleted. After this, control comes here, and then it will print 100 and ABC. So which this will print 100 and ABC. So this will print 1000 and XYZ. So this method execution. Now we are calling one method from another method. So what is the currently executing method? That to maintain, they create a stack. They create a stack. So if you see display method is called, 1000XYZ is printed, then these variables will be deleted, and then control goes back again to the main method, and this is printing. Okay. Okay. Let's talk about, now this we have been doing from day one, creating the variables inside the method. We have been doing this from day one. Now, what is something new we are trying to learn? Instance variables. Now we know that variables which are created outside of all other things, methods. So this is outside of all methods, all constructors, blocks. Tick. Now if I create this variable int a equal to 100, and b equal to 200. So what are these? This a and b are called as instance variables. This is instance variable. This is called as instance variable. Ye kaun sa variable hai? Instance variable. Q is a instance variable bolenge hum. It is outside of everything, but inside the class. It is outside of all methods, outside of constructors, outside of blocks, right? Inside the class, at class level. These are instances. Now, what is static variable? How do I create a static variable? Int c equal to, let's say, 300. And if I want to make this as a static, we just write static. I want to create one more variable, d equal to 400. See here. So this is a static variable. This is also static variable. I will write the main method. Now if I create all these variables inside this, so first of all I cannot make this static. Now what is the variable type? This is a, all of these are locals, all of these are locals, all of these are locals, all of these are local variables. So if I print main method, and if I print a, b, c, and d. Now I will just change this to 1000, 2000, 3000, 4000. Now what will happen? First of all, what happened when I run this program? Control will come to main method, right? Then what will happen? All these variables will be created. All these variables will be created, and then they will be printed. So which variables we are printing? Local variables. We are printing local variables. Now you know when local variable will get the memory, when the method is called, they will get the memory. Now when instance variable and static variable will get the memory? So first of all, what question is clear, everyone? What is local variable? What is static variable? What is instance variable? Local variable, a variable which is created inside method, constructor, block, it is called as local variable. A variable which is created outside of all methods, constructor, block, without static keyword, it is called as instance variable. And variables which are created with static keyword outside of all methods, constructor, block, it is called as static variable. So what question is clear?
Void B is local variable. We use local variable to store temporary calculations. We use instance variable to store object specific information. We use static variable to store throughout object. So it is common for all of the objects. Okay. So what question is clear? Why question is clear? When they will get the memory? So where they are stored before that? Local variables are stored inside stack. Instance variable heap and static variables class or method area. So we know what, why and where they are stored. When they get the memory? When local variables will get the memory? When a method is called or a constructor is called, then they will get the memory. When your instance variable and static variable will get the memory? Class is called, we cannot call it. Perfect. So when instance variable, what are instance variables? These are object specific. So object specific data, when object specific data will be created, when object is created. Now your instance variables will get the memory when object is created. Now object creation is nothing but a memory allocation for the class type data. Matlab jo bhi yahan par likha hai usko memory allocate karna instance variables ko, right? To instance variable ko memory kab milega? Jab object create hoga, right? Aur memory kab delete hoga? Wo variables kab delete honge? Jab aapka object delete ho jayega, right? Okay, similarly when static variables will be created? Now are they depend on any object? They are not depend on any object. So there is no relation between your static variable and object creation. So static variables will get the memory irrespective of whether object is created or object is not created. So static variables will get the memory when the class is loaded in the memory. When the class is loaded in the memory. When the class is got into the memory, then your static variables will get the memory. An instance variable, you know that when they will get the memory? When the object is created. How many times class will be loaded? Only once. Memory, the loading of class into the memory. Loading of class means class loading into the memory. So that is when your static variables will be getting the memory. When instance variable will be getting the memory? When you create the object. Now how many times they will get the memory, instance variables? One. Well, if you create one object, for that object they will get the memory. If you create one more object, you will have another set of variables. If you create one more object, you will have another set of variables, right? So number of objects equal to number of users. So instance variables will be created every time you create an object. Every time you create an object, there will be, yes, simple. Okay, now what is that? Why do we use that? Where they will get the memory, and then when they will get the memory, when they will be deleted. All these questions are clear. Now next very important question, how do I use these variables? Now if I want to access these variables, how do I access this? So locally variables you cannot access outside of the class, so you can directly access, you can directly access. So local variables are accessible only within that method or a construct or a block. So we can directly access, we can directly access them inside the same method. We don't need any reference or class name to access them. Okay, now very important question we'll talk about. I will write all the things for the instance variable also. I will write all these things about instance variable also. Instance variable, what it is? It is a variable which is created outside of all the constructor, method, block or method parameter, constructor parameter, and created at class level. And without static keyword. So why to use instance variable? We use instance variable to store
इंडिपेंडेंट और ऑब्जेक्ट स्पेसिफिक डेटा, वेयर इंस्टेंस वेरिएबल्स विल बी स्टोर आर स्टोर इनसाइड द हीप मेमोरी एरिया. व्हेन इट विल बी क्रिएटेड, व्हेन इंस्टेंस वेरिएबल्स विल बी क्रिएटेड, इंस्टेंस वेरिएबल बी क्रिएटेड एवरी टाइम ऑब्जेक्ट इज क्रिएटेड. परफेक्ट. व्हेन इट विल बी डिलीटेड, व्हेन इंस्टेंस वेरिएबल्स विल बी डिलीटेड. परफेक्ट. इंस्टेंस वेरिएबल्स विल बी डिलीटेड, will be deleted when the method when object is deleted. Now instance variables also can be primitive as well as reference, and instance variables can be accessed outside of method, constructor or block with the help of something called as reference of an object. How to use instance variables? Create them at class level without static modifier and use that use that when object is created. So you will create the variables at class level without static modifier. Then what you do? You create an object of that class wherever it is required. Then you use that variables. Okay. Okay, so very much important, we need reference to an object to access the instance variables. Okay, let's how to do that. Let's see. Now we know that. Now I want to print the value of this variable. So what will the output in this case? 1000, this will be 2000, this will be 3000, 4000. This is very simple. We created local variables and we access them directly here itself. So you are creating local variables and you are printing them. That's it. Now I want to print the values of these ABCD. So these ABCD and these ABCD are two totally different. These are two totally different. कोई भी मेथड के अंदर आप कोड लिख रहे हो और वेरिएबल्स बना रहे हो, देन इट विल बी लोकल. कोई भी क्लास में, एनी क्लास यू क्रिएट, इफ यू आर क्रिएटिंग एनी मेथड और कंस्ट्रक्टर और अ ब्लॉक, इट विल बी लोकल. ठीक है. नाउ माय नेक्स्ट क्वेश्चन इज, आई वांट टू प्रिंट द वैल्यूज ऑफ दीज ए बी सी डी. नाउ यू टेल मी, दिस सी एंड डी, दीज आर स्टैटिक वेरिएबल्स. डू दे बिलोंग टू अ स्पेसिफिक ऑब्जेक्ट? नो, दे बिलोंग टू, दिस इज समथिंग कॉमन एंड दे बिलोंग टू अ क्लास. ऑल द ऑब्जेक्ट्स, नाउ दे आर नॉट स्पेसिफिक टू अ ऑब्जेक्ट, दे आर कॉमन फॉर ऑल ऑफ द ऑब्जेक्ट्स. सो इफ यू वांट टू use them, you don't need to use any reference, you can directly access them with the help of class name. Okay, let's write this about the static variables also. So we'll talk about the reference. How do I access? Now first question, how do I use these variables? So first of all, these variables are not created yet, we have just written that these variables are not created. So if I create object of this class, what is the class name I have? Instance variables. I will say reference equal to new instance variable. Check.
Now object is created now with this line. When this line will be executed, object will be created. Then there will be a reference pointing to that object. Now we have a reference of that object. So inside that object will we have the values. What are the values we will have? A, B. What A, B? These A, B. Right? So these variables will be created inside this object. A equal to 100, B equal to 200. So when I print that, so how do I print that? Now first of all, I have the value. What is the variable name? A. But A is, this is A, but I don't want this A. I want the A which is stored inside that object. I want A which is stored inside that object. And how do I go to that particular object? I have a reference. So I have a reference dot A. Similarly, I want to access B. So I say reference dot B. So I go to that particular object with the help of reference dot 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 dot. Why we use dot? Because we can have multiple variables. That's the reason we have to use dot. So this will print the instance variable value. This will print 100. Similarly, this will print 200. See here, 100 and 200. Now I want to access static variables. I want to access static variables. So static variables, how do I access? With the help of class name. So I can say, what is the class name? Instance variables dot C and D. So this will print 300 and 400. Let's run this. Hundred, 200, 300, 400. So we never declare static variables or variables inside any method. Static means this is common across all objects. So that static means it is common, and when I write inside the method, it becomes local to that particular method only. We cannot use. If I try to use, now this is a local variable. Now you want to say this is static, so you will get compiled error. So you are saying two things. पहले तो ये local variable है और ऊपर से आपने बोला static. तो static मतलब ये method के अंदर नहीं हो सकता. ये कहाँ होना चाहिए? बाहर. राइट, पहले आपने लोकल बोला है मतलब ये मेथड के अंदर है, दैट्स फाइन. बट अगर आपने फिर से इसको स्टैटिक बोला, मतलब आपने बोला कि लोकल स्टैटिक, ऐसे नहीं होगा. राइट, ठीक है, लेट्स राइट दैट अबाउट स्टैटिक ऑल्सो. What is static variable? It is a variable which is created outside of all the method or a constructor or a block, method parameter constructor with, now carefully, with the static keyword, with static keyword. So why to use static variables? Static variables you use karte hum to store the common data for all the objects. Where these static variables are stored? Static variables are stored inside the class or method memory area. When it will be created? When static variables will be created? Static variables will be created when the class is loaded in the memory. When the class is loaded in the memory. When it will be deleted? Static variables will be deleted when the class is unloaded from the memory. Now static variables can be primitive as well as reference variable. Static variables can be accessed outside of method, constructor, or block with the help of
help of class name. How to use static variables? Create them inside the class level without with the static modifier and use that. That's it. We will use them. And we need reference? No. We need class name to access static variables. Now, just a similarity, we are trying to identify difference. If I want to access local variable, how do I access? मतलब उसको कैसे use करेंगे? Access करना मतलब उसको कैसे use कर पाएंगे? Directly create करो उसको directly. आपको कुछ reference dot कुछ लिखने की ज़रूरत है? कुछ भी नहीं. Instance variable आपको use करना है. कैसे करोगे? पहले object create करो. उस object को आपको reference मिलेगा. Reference उस object को point कर रहा होगा. तो reference dot जो भी variable का नाम है उसे use करो. स्टैटिक वेरिएबल को कैसे एक्सेस करोगे? क्लास नेम से. सो क्लास नेम डॉट वेरिएबल नेम. ठीक है. अभी बहुत सारे लोग एक जगह पे कंफ्यूज होते हैं. व्हाट इज दैट? आई विल एक्सप्लेन जस्ट नाउ. नाउ वी आर इन द सेम क्लास. वी आर इन द सेम क्लास मींस हम एक ही क्लास का डेटा सेम क्लास में एक्सेस कर रहे हैं, मतलब सेम क्लास की मेथड में. अभी यहां पर कुछ वेरिएबल्स है, ए इक्वल टू 100 और स्टैटिक इंट बी इक्वल टू 200. नाउ इफ आई डायरेक्टली ट्राई टू एक्सेस नाउ ए एंड बी, व्हाट विल हैपन? सो ए इट इज सेइंग दैट इट इज अ नॉन स्टैटिक फील्ड. नॉन स्टैटिक फील्ड मतलब इट इज अ इंस्टेंस वेरिएबल. तो आप इसको एक्सेस नहीं कर सकते, ऐसे डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकते. कहां से एक्सेस कर रहे हो आप? स्टैटिक मेथड से. अब ये मेथड का कॉन्सेप्ट हमें पहले समझना है, ये समझने के लिए ये क्या होता है. तो ये क्या बोल रहा है कि नॉन स्टैटिक फील्ड ए कैन नॉट बी ए रेफरेंस फ्रॉम अ स्टैटिक कॉन्टेक्स्ट. स्टैटिक कॉन्टेक्स्ट मतलब आप क्या कर रहे हो इसको? कौन सी मेथड है ये? स्टैटिक मेथड है, पब्लिक स्टैटिक. तो स्टैटिक मेथड से नॉन स्टैटिक डेटा आप एक्सेस नहीं कर सकते. क्या बोलो? करेक्ट. तो यहाँ पे आपको कैसे एक्सेस करना? डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकते. मतलब तो इसे एक्सेस करना है तो आपको क्या करना पड़ेगा? इसका ऑब्जेक्ट क्रिएट करना पड़ेगा. सो हाउ डू आई क्रिएट द ऑब्जेक्ट? डेमो टू इक्वल टू रेफरेंस इक्वल टू न्यू डेमो टू. इसको आप एक्सेस करोगे. ठीक है. और बी को आप डायरेक्टली एक्सेस कर पा रहे हो, ऐसे क्यों? हाँ, तो मतलब बी मतलब उसको समझ में आता है ये कौन सा बी है. बी कॉमन है. अभी आप सेम क्लास में हो. अभी लेट से वी हैव थ्री क्लासरूम्स और तीनों क्लासरूम में एक बंदा है सचिन. अभी मैं यहाँ पे बैठा हूँ तो सचिन बोलूँगा तो किसको किसको आवाज़ आएगी जो इस क्लास में है? तो आप डायरेक्टली बोल सकते हो या मुझे बोलना है क्लासरूम नंबर वन सचिन, ऐसे कुछ बोलने की ज़रूरत है इफ़ आई एम सिटिंग इन दिस क्लास? अभी मैं बाहर बैठा हूँ, मतलब क्लास के अंदर नहीं हूँ, बाहर हूँ दूसरे कोई क्लास में, मतलब बाहर कोई. तो मुझे वहाँ पे क्या बोलना पड़ेगा? मुझे क्लास नंबर टू का सचिन, क्लास नंबर वन का सचिन, क्लास नंबर थ्री का सचिन. तो आपको क्लास नेम लिखना कब कंपलसरी है? यहाँ पे तो ऑप्शन है, लिख भी दिया तो कोई प्रॉब्लम नहीं है. यहाँ पर आई कैन से दैट क्लास रूम नंबर वन सचिन, दैट इज परफेक्टली फाइन. बट यहाँ से आप डायरेक्टली बात कर सकते हो ना. यू डोंट नीड टू से कि क्लास रूम नंबर वन. इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो. कैसे? ये वाला क्लास रूम नंबर जो भी डेमो टू डॉट. तो इसमें आपने पूरा कंप्लीट नाम बोल दिया कि क्लास रूम नंबर टू का ये बंदा है. अभी अभी यहाँ भी बैठा हूँ मैं, आई कैन डायरेक्टली से एक्सेस दैट. तो आप सेम क्लास की सेम मेथड को सेम क्लास में हो तो वेरिएबल को आप डायरेक्टली एक्सेस करो, स्टैटिक वेरिएबल को. क्या बोलो? ये क्लास को बिलोंग करता है ना, दिस वेरिएबल बिलोंग्स टू अ क्लास. तो इसको आप डायरेक्टली भी एक्सेस कर सकते हो विदाउट यूजिंग क्लास नेम. ठीक है. अभी दूसरा इसको ऐसे भी यूज़ कर सकता हूँ मैं, मतलब ये तो क्लास नेम के साथ मैंने एक्सेस किया इसको. स्टैटिक वेरिएबल्स एक्सेस्ड विद क्लास नेम.
दूसरा स्टैटिक वेरिएबल एक्सेस डायरेक्टली, without class name, in the same class, ऐसे भी कर सकते हो, सिंपल। अब ये एक और तीसरा है, आप इसको ऐसे भी एक्सेस कर सकते हो, रेफरेंस डॉट बी, तो इंटरनली ये क्या रिप्लेस करता है, ऐसे, तो आपने ऐसे भी लिख दिया रेफरेंस डॉट बी, इसका मतलब ये नहीं कि ये लो इंस्टेंस वेरिएबल हो गया, इंटरनली इसको अभी इसने हाईलाइट कर दिया, इट हैज हाईलाइटेड कि ये बोल रहा है कि ये स्टैटिक वेरिएबल है, तो आप इसको ऐसे लिखो या ऐसे लिखो, तो आप ऐसे भी लिख दिया तो इंटरनली कैसे कॉल होगा, वो स्टैटिक एक्सेस वेरिएबल विद विद रेफरेंस, मतलब रेफरेंस से भी कॉल कर सकते हो, लेकिन इट इज नॉट गुड प्रैक्टिस, ऐसे कर सकते हो, इंटरनली इट विल रिप्लेस दिस, इसको ये कैसे कन्वर्ट करेगा, इट विल बी रिप्लेस विथ क्लास नेम, ये चल जाएगा, इसका आउटपुट आ जाएगा आपको, ऐसे भी कर सकते हो, लेकिन ऐसा नहीं करना है आपको, मतलब रेफरेंस का यूज करके भी आप स्टैटिक वेरिएबल एक्सेस कर सकते हो, लेकिन इट इज नॉट अ गुड प्रैक्टिस, रेफरेंस का यूज करके आप क्या करो, इंस्टेंस वेरिएबल एक्सेस करो, और स्टैटिक वेरिएबल को कैसे एक्सेस करोगे, क्लास नेम से। अभी एक गुड प्रैक्टिस क्या पता है आपको, आप सेम क्लास में हो या डिफरेंट क्लास में हो, स्टैटिक वेरिएबल को हमेशा क्लास नेम से यूज करो, इंस्टेंस वेरिएबल को एक्सेस करना है तो हमेशा रेफरेंस ही करो, दूसरा कोई ऑप्शन नहीं है, स्टैटिक वेरिएबल को तो वैसे भी कोई ऑप्शन नहीं है, तो आपको रेफरेंस यूज करके करना है, लोकल वेरिएबल को डायरेक्टली एक्सेस करो। अभी अगर मुझे इस मेथड के अंदर कोई वेरिएबल है int b इक्वल टू लेट्स से 2000, अभी मुझे बताओ कहाँ पे गड़बड़ होगी, कहाँ पे कोड आपका इशू देगा, इशू देगा मतलब आपको रॉन्ग आंसर आएगा, इस लाइन पे आपको क्या आंसर आएगा, 2000, क्यों, लोकल है इसलिए, तो आपको यहाँ पे आउटपुट आएगा 2000, क्योंकि उसको आप डायरेक्टली एक्सेस कर रहे हो, तो इस दोनों केस में 200 फिर इसमें 2000, हाँ कहीं पर भी यूज करो, सीधा सीधा याद रखो, स्टैटिक वेरिएबल करना है एक्सेस, क्लास नेम यूज करो, इंस्टेंस वेरिएबल एक्सेस करना है, रेफरेंस यूज करो, और लोकल वेरिएबल तो डायरेक्टली एक्सेस करो, क्योंकि लोकल में और इसमें डिफिकल्टी हो सकता है, राइट, इसलिए। और जब मेथड पढ़ेंगे और कॉन्सेप्ट इसमें और थोड़ा और पॉइंट्स वो क्लियर होगा, जैसे मेथड्स क्लियर हुआ तब। लेट्स टेक वन एग्जाम्पल, और लेट्स से आई हैव अ बैंक अकाउंट क्लास, नाउ आई विल ट्राई टू राइट सम डेटा, लेट्स से बैंक अकाउंट इट इज अ क्लास एंड देयर एवरी कस्टमर इज गोइंग टू हैव सम कस्टमर आईडी, सो आई विल से कस्टमर आईडी, ठीक है, सो विल हैव कस्टमर नेम ऑल्सो, सी द नेमिंग कन्वेंशन, लोअर कैमल केस, then we will have float balance, what else we have, integer, phone number, we can have string, email also. Now this is something independent data, individual data, this is individual data. Now I want to maintain the bank name, so I can say static string बैंक नेम, तो इसको आप बैंक नेम को ऐसे भी लिख सकते हो, कॉन्स्टेंट भी कर सकते हो, लेकिन अभी के लिए ठीक है, बैंक नेम इक्वल टू, और इसको वैल्यू असाइन कर दो सीधे, सबके लिए बैंक अकाउंट हो गया SBI, ठीक। अभी आप मुझे देख के पता चल रहा होगा आपके कौन से टाइप का डेटा है, इंस्टेंस वेरिएबल भी है और एक
स्टैटिक वेरिएबल है, ठीक। सो वी हैव स्टैटिक वेरिएबल एंड वी हैव इंस्टेंस वेरिएबल, ठीक है। अभी इस अकाउंट को मुझे, अभी ये तो हो गया, अभी इसके अंदर बिहेवियर्स क्या क्या हो सकते हैं, इसके अंदर मेथड्स क्या क्या हो सकते हैं। तो मेथड्स आपको पता है, व्हाट इज मेथड? इट इज अ ग्रुप ऑफ टास्क, अ ग्रुप ऑफ इंस्ट्रक्शंस दैट वी इनक्लोज। नाउ मेरा पहला टास्क है, इसका बिहेवियर क्या होगा, कुछ तो टास्क है। नाउ आई विल जस्ट गिव अ नेम, लेट्स से डिपॉजिट, ठीक है। डिपॉजिट क्या करोगे आप, कुछ तो अमाउंट देना पड़ेगा आपको। सो अमाउंट विल बी फ्लोट, अमाउंट टू बी डिपॉजिटेड, ये ऐसा इनपुट देगा, राइट, समवन हु इज गोइंग टू कॉल दिस। ओके, अभी ये मेथड कुछ तो आउटपुट देना चाहिए ना, क्या आउटपुट देना चाहिए? अमाउंट की अपडेटेड बैलेंस जो भी है। तो क्या होगा डिपॉजिटेड अमाउंट, क्या होगा डिपॉजिटेड अमाउंट, मिल गया आपको, ये फ्लोट होगा, सॉरी ये फ्लोट ही रहेगा। बैलेंस अपडेट होगा आपका, आपका बैलेंस, बैलेंस ये बैलेंस क्या है, बैलेंस इक्वल टू बैलेंस प्लस डिपॉजिटेड, ये बैलेंस क्या है, व्हाट इज दिस वेरिएबल, व्हाट इज दिस वेरिएबल? नो, इट इज इंस्टेंस वेरिएबल। अब ये मेथड कौन सा है, इंस्टेंस मेथड, मेथड भी इंस्टेंस है, मतलब ऑब्जेक्ट स्पेसिफिक है। आप पैसे खुद के अकाउंट में करते हो, ये ऑब्जेक्ट स्पेसिफिक मेथड है, तो मेथड भी आपके पास दो टाइप का है, ऑब्जेक्ट स्पेसिफिक एंड कॉमन फॉर और। तब ये मेथड ऑब्जेक्ट स्पेसिफिक है, ये मेथड कैसा है, ऑब्जेक्ट स्पेसिफिक। तो इसे आपको ऑब्जेक्ट स्पेसिफिक मेथड होता है, उसे आप बोलते हो इंस्टेंस मेथड। अब ये कौन सा मेथड है, यानी यहाँ पे स्टैटिक लिखा है किधर, अभी तक हम पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, पब्लिक स्टैटिक वॉइड मेन, तो वो स्टैटिक मेथड था। अभी ये कौन सा मेथड है, इंस्टेंस मेथड। सो आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन मेथड टॉपिक टुमारो, बट टुडे आई एम जस्ट गिविंग यू द सिंपल हेड्स अप। अभी यहाँ पे एक मेथड है, क्या मेथड का नाम, डिपॉजिट। एक्सेप्ट क्या करता है, कुछ अमाउंट, और अमाउंट जो भी मिलेगा उसको हम क्या करेंगे, बैलेंस में ऐड करेंगे। बैलेंस, लेकिन अमाउंट कैसा होना चाहिए बाय द वे, पहले तो बैलेंस कैसा होना चाहिए, अमाउंट टू बी डिपॉजिटेड शुड बी ग्रेटर देन जीरो, अदरवाइज माइनस करेंगे तो आपका बैलेंस और माइनस हो जाएगा, ऑलरेडी माइनस और माइनस, ठीक है। सो रिटर्न, रिटर्न क्या करोगे, बैलेंस। तो बैलेंस मतलब क्या होगा, अमाउंट जो भी ऐड किया उसको बैलेंस में ऐड किया, और बैलेंस। तो अभी ये बैलेंस क्या है, मैंने तो डायरेक्टली एक्सेस कर दिया, तो मैंने तो अभी तो बोला कि इंस्टेंस वेरिएबल आप डायरेक्टली एक्सेस नहीं कर सकते। अभी एक मुझे बता, पहली बात, ये वेरिएबल कहाँ पर क्रिएटेड है, वेदर बैलेंस इज क्रिएटेड इनसाइड द मेथड, नो, इट इज क्रिएटेड आउटसाइड ऑफ द मेथड। तभी ये मेथड को मैं एक्सेस, मतलब ये वेरिएबल को मैं डायरेक्टली एक्सेस कर पा रहा हूँ, ऐसा लग रहा है आपको, लेकिन ये कुछ और ऐड हो रहा है उसके साथ, वो हमें अभी सीखना है क्या होता है वो। तो इसके साथ ये ऐसे भी लिख सकते हो, लेकिन ये ऐसे एक्सेस नहीं हो रहा, बिहाइंड द सीन देर इज वन हिडन रेफरेंस इज ऑलरेडी एडेड, देर इज वन हिडन ऑलरेडी रेफरेंस एडेड। तो जो भी ऑब्जेक्ट क्रिएट होगा तो उसके दो रेफरेंस होते हैं, एक तो जो आपने बनाया वाला एक रेफरेंस, और एक हिडन रेफरेंस होता है, उसका नाम होता है दिस, दिस इज अ कीवर्ड विच इज अ रेफरेंस वेरिएबल टू द करंट क्लास ऑब्जेक्ट। मतलब कोई भी ऑब्जेक्ट बनाते हो तो उसके साथ एक और रेफरेंस बन जाता है, तो उस रेफरेंस का नाम होता है दिस, दिस डॉट, दिस डॉट मतलब करंट। अभी लेट से कोई मेथड कॉल करेगा, अभी मैं कोई एक मेन मेथड बनाता हूँ, लेट्स से लेट्स टेक अ मेथड टेस्ट बैंक अकाउंट। तो इसके अंदर मैंने कोई मेन मेथड, अभी मैं बैंक अकाउंट का ऑब्जेक्ट बनाता हूँ, बैंक अकाउंट इक्वल टू बैंक अकाउंट, सब कुछ अभी डिफॉल्ट है, तो मैं ऐसे कॉल करूँगा बैंक अकाउंट डॉट डिपॉजिट। लेट्स से मैंने 1000 रुपीज़ या 100 रुपीज़
भेज दिया उसको। अब ये रेफरेंस हो गया, राइट? ये रेफरेंस हो गया, तो ये किसका मेथड कॉल कर रहे हो आप? इस रेफरेंस का, रेफरेंस डॉट डिपॉजिट। तो ये बैलेंस किसका, किसकी मेथड है? जिसने कॉल करी है उसकी, उसका ही डेटा। आप क्या बोल रहे हो? जिसकी मेथड, जिसने मेथड कॉल करी है, लेट्स से मैंने खुद डिपॉजिट करा है, तो मेरा यहाँ ही डेटा होगा, मेरा ही डेटा होगा। सो दिस डॉट बैलेंस मतलब मेरा खुद का डेटा, मेरा खुद ऑब्जेक्ट का डेटा। दिस डॉट बैलेंस इक्वल टू दिस डॉट बैलेंस, और रिटर्न भी क्या करोगे? दिस डॉट बैलेंस। समझ में आ रहा है? और अगर मैं यहां पर ये इंट बैलेंस करता हूं, ये अलग बैलेंस हो गया, ये लोकल वेरिएबल हो गया। दिस इज नथिंग टू डू विद योर ओन बैलेंस, दिस इज लोकल वेरिएबल। अभी मैं यहां पे दिस हटा दू, लेट्स से मैं ये भी, इसको भी फ्लोट कर देता हूं। अभी आप क्या कर रहे हो? आपका बैलेंस अपडेट हो रहा है इसमें? ये किसका बैलेंस है? टेम्पररी वेरिएबल क्रिएट हुआ, उसका वैल्यू अपडेट हुआ और डिलीट भी हो गया, लेकिन आपका बैलेंस अभी भी जीरो ही है। ऊपर अपडेट हुआ नहीं हुआ, तो आपने वैल्यू किस में ऐड करी? एक लोकल वेरिएबल में। वो क्रिएट हुआ, डिलीट हुआ, दैट्स इट। लेकिन आपका इंटेंशन क्या था? आपका वाला, तो आपका वाला स्पेसिफिकली आपको चाहिए, तो आप ऐसे करो, क्या? दिस डॉट बैलेंस इक्वल टू दिस डॉट प्लस। तो अभी एक्चुअल में आपका बैलेंस अपडेट होगा, अभी एक्चुअल में आपका बैलेंस अपडेट होगा। मैं ट्राई करता हूँ, मैं आपका बैलेंस प्रिंट करने का चेक करता हूँ, बैंक अकाउंट डॉट बैलेंस। तो प्रिंट करके देखते हैं अभी। तो बैंक अकाउंट डॉट रेफरेंस वेरिएबल, ये रेफरेंस वेरिएबल कहाँ पर है? बैंक अकाउंट क्लास में। आई होप इट इज मेकिंग सेंस, राइट? मेथड हमने देखा नहीं है, लेकिन बिट स्टिल इफ सी 100। अगर मैं इसे दिस हटा देता हूँ, आपका बैलेंस जीरो ही रहेगा, आपका बैलेंस जीरो ही रहेगा। आपने बैलेंस इसके अंदर ऐड कर दिया, वो वेरिएबल तो हो गया, उसका डिलीट भी हो गया, लेकिन रेफरेंस वेरिएबल आपका अपडेट नहीं हुआ, 0.0। ये दिस कीवर्ड हम सीखने वाले, डोंट वरी। मेथड सीखना है हमें, कंस्ट्रक्टर सीखना है, दिस कीवर्ड सीखना है। हाँ, मेन मेथड का काम क्या होना चाहिए? बस कॉल करने के लिए, तो वही हम करेंगे। 100, परफेक्ट। यहाँ तक समझ में आ रहा है? ठीक है, मेथड्स हम सीखेंगे। मेथड ऑलरेडी वी नो द मेथड, बट व्हाट आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेथड्स, वी नीड टू अंडरस्टैंड दैट। थोड़ा उसका भी आइडिया लेते हैं, फिर उसका आइडिया होने के बाद ये जो कॉम्बिनेशन होता है, एक दो मेथड होंगे, स्टैटिक स्टैटिक, नॉन स्टैटिक नॉन स्टैटिक। अभी क्या क्या कॉम्बिनेशंस है देखो, आपके पास वेरिएबल्स है, स्टैटिक और स्टैटिक वेरिएबल, नॉन स्टैटिक वेरिएबल। तो कभी आप स्टैटिक वेरिएबल स्टैटिक मेथड से एक्सेस करोगे, स्टैटिक वेरिएबल नॉन स्टैटिक मेथड से भी एक्सेस कर सकते हो, इंस्टेंस वेरिएबल स्टैटिक से भी और नॉन स्टैटिक। ये कैसे कॉम्बिनेशन होता है वो कब पता चलेगा आपको? मेथड पता होंगे तो। ठीक है, चलो। अभी मेथड होता क्या है, मतलब बिफोर वी टॉक अबाउट दैट, मेथड क्या होता है? वेरिएबल का पार्ट क्लियर है सबको? वेरिएबल वाइज क्या क्या क्वेश्चन देखे हमने? व्हाट इट इज, व्हाई, व्हेन, वेयर, हाउ, क्रिएटेड, डिलीटेड, एक्सेस करना, और स्टो, लिमिटेशंस क्या है, बहुत कुछ है। दिखता छोटा है लेकिन बहुत कुछ है इसमें कंटेंट। ठीक है, लेकिन ये एक बार क्लियर होता है ना, बाकी मेरा काम इजी हो जाएगा फिर। माई जॉब इज गोइंग टू बी इजी। ठीक है, अभी मेथड आप मुझे बताओ, मेथड का और क्लास ऑब्जेक्ट मेथड ये क्या रिलेशन है? व्हाट इज द रिलेशन बिटवीन क्लास ऑब्जेक्ट वेरिएबल मेथड? ऑब्जेक्ट्स बनाते हैं, ठीक है। ठीक है, आपने ऑब्जेक्ट बनाया मतलब क्या किया? डेटा होगा आपके पास, वहाँ पे डेटा कुछ ऐड किया होगा,
तो फिर हर एक ऑब्जेक्ट, अभी डेटा कैसे, अभी लेट्स से थिंक ऑफ अ बैंक अकाउंट, आपने बैंक अकाउंट क्रिएट किया, स्टार्टिंग में क्या किया आपने, इनिशियल अपने फॉर्म भर के आपका डेटा रख दिया कि आपका कस्टमर आईडी ये है, आपका फर्स्ट नेम लास्ट नेम, आपका बैलेंस ये है, तो बाद में उस डेटा के साथ आप कुछ भी नहीं करोगे, हाँ कुछ तो करोगे ना उसके साथ, तो लेट से आप विड्रॉ करोगे, ट्रांसफर करोगे, बैंक स्टेटमेंट चेक करोगे और बहुत सारी कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म करोगे, तो ये ऑपरेशंस कैसे करोगे फिर, मेथड्स के थ्रू, तो एवरी ऑब्जेक्ट विल हैव अ सर्टन मेथड्स और फंक्शनलिटी दैट विल वर्क ऑन दैट पर्टिकुलर डेटा, और कुछ ऐसा कॉमन भी हो सकता है, तो मुझे ऐसा ये भी काम कर रहे हैं ना, ये क्या हो गया, काम ही हो गया, तो काम ये टास्क इज नथिंग बट योर मेथड, वी रिप्रेजेंट टास्क एज अ मेथड और अ फंक्शन, जो हमने डे वन पे देखा था कि मेन मेथड होता क्या है, तो एवरी एप्लीकेशन विल हैव सर्टन प्रोग्राम, एवरी प्रोग्राम विल हैव सर्टन विल हैव क्लास एंड एवरी क्लास विल हैव सर्टन एटलीस्ट मेथड, राइट, तो कोई भी प्रोग्राम हम किसके लिए लिखते हैं, कोई काम करके लेने के लिए, और जो भी कुछ काम करके लेना है उसे हम कहाँ पे लिखते हैं, मेथड के अंदर, मेथड आपके पास, हम डे वन से मेन मेथड यूज़ कर रहे हैं, कौन सा मेन मेथड, तो लेकिन मेन मेथड सब कुछ उसके अंदर ही लिखेंगे क्या, नहीं, तो हम क्या करेंगे, जो भी हमारे टास्क है, बहुत सारे टास्क हो सकता है, थाउजेंड्स और 10,000 एनी नंबर ऑफ टास्क, तो उसको हम सेग्रीएट करेंगे अलग अलग टास्क में, तो हर एक टास्क को आप नाम देते हो, उसका ब्लॉक लिखते हो, फिर उसको कुछ रिटर्न हो सकता है वैल्यू, कुछ इनपुट भी ले सकता है, तो ये सारा आपके पास मेथड्स है। अभी मेथड्स आपके पास दो टाइप का है, कौन सा, यूजर डिफाइंड एंड प्री डिफाइंड, ओके वो ठीक है, एग्रीड, वो तो बस बोलने के लिए, लेकिन हाँ एक स्टैटिक मेथड है और एक इंस्टेंस मेथड है, तो दोनों में डिफरेंस क्या है, आप मुझे बताओ, आप डिपॉजिट करते हो पैसे, आप ट्रांसफर करते हो, तो सब कॉमन अकाउंट से करते हो क्या, तो ये ट्रांसफर एक्टिविटी किसका है, आप खुद का है, इज इट अ कॉमन एक्टिविटी, नो, लॉगिंग इन टू योर बैंक अकाउंट, लॉग आउट फ्रॉम योर बैंक अकाउंट और मनी ट्रांसफर फ्रॉम योर अकाउंट या मिनी स्टेटमेंट से, ये आप खुद कर रहे हो, ये आपका फंक्शनलिटी है, दिस इज योर ओन फंक्शनलिटी, दिस इज योर ओन फंक्शनलिटी, तो ये तो कॉमन एक्टिविटी नहीं है, तो द मेथड्स द टास्क विच आर स्पेसिफिक टू यू ओनली, द टास्क विच आर स्पेसिफिक टू यू ओनली, दीज आर इंस्टेंस और इंडिपेंडेंट और इंडिविजुअल टास्क दैट आर ऑब्जेक्ट स्पेसिफिक अगेन, राइट, दिस इज वन कैटेगरी ऑफ टास्क, सेकेंड कैटेगरी क्या है आपके पास, स्टैटिक, स्टैटिक क्या हो सकता है, इंटरेस्ट, बैंक का डिटेल्स आपको चाहिए, बैंक का कंप्लीट डिटेल्स क्या चाहिए, उसका एड्रेस चाहिए या उसका पूरा डिटेल चाहिए आपको, तो ऐसा कोई फंक्शनलिटी होगा जो आपको सब कुछ देता होगा, लेट से ईमेल, ईमेल के थ्रू आपको, लेट से आपको बैंक की इंफॉर्मेशन चाहिए, तो वो इंफॉर्मेशन फंक्शनलिटी कैसे लोगे आप, वो कोई मेथड होगा, कोई टास्क होगा, तो ऐसा टास्क विच इज़ कॉमन फॉर ऑल ऑफ द ऑब्जेक्ट्स, ऑल ऑफ द कस्टमर्स, जैसे गेटिंग द इंटरेस्ट रेट्स इंफॉर्मेशन, गेटिंग द बैंक अकाउंट डिटेल्स, व्हाट आर द डिफरेंट वेरिएंट्स ऑफ बैंक अकाउंट्स वी हैव, दिस इज समथिंग काइंड ऑफ अ फंक्शनलिटी विच इज कॉमन अक्रॉस ऑल ऑफ द कस्टमर्स और ऑल ऑफ द ऑब्जेक्ट्स, सो सच फंक्शनलिटी वी रिप्रेजेंट विद हेल्प ऑफ स्टैटिक, तो स्टैटिक मेथड बस स्टैटिक लिख दो और ये उसके आगे मेथड का टास्क, मतलब टास्क एज इट इज लिखो, उसके पहले क्या लिखो आपको, स्टैटिक, स्टैटिक लिख दिया मतलब आपने क्या बोल दिया, ये वाला टास्क सारे ऑब्जेक्ट्स के लिए है, राइट, यहाँ तक समझ में आ रहा है आपको, ठीक है, तो अभी कोई एग्जांपल मुझे बताओ, अभी लेट से कोई आप कोई भी एप्लीकेशन बनाओ, उसमें बहुत सारे ऐसे टास्क होते हैं कि वो ऑब्जेक्ट स्पेसिफिक होते हैं और बहुत सारे ऐसे टास्क भी होते हैं वो कॉमन होते हैं, जैसे अभी कॉमन क्या टास्क हो सकता है, मुझे अभी क्या करना है, हर दिन आपका मुझे फाइंड करना है कि हाईएस्ट डिपॉजिटर, हाईएस्ट डिपॉजिटर टुडे मुझे फाइंड करना है, तो ये सबके लिए नहीं है ना ये फंक्शनलिटी, दिस इज समथिंग कॉमन, मतलब सारे ऑब्जेक्ट में से, सारे कस्टमर में से मुझे फाइंड करना है कि आज सबसे ज़्यादा किसने डिपॉजिट किया या सबसे कम किसने डिपॉजिट किया, या मुझे कुछ फाइंड करना है कि इस पर्टिकुलर बैंक में कितने सारे मिनिमम बैलेंस फाइंड, मतलब चेक करना कि कोई जो जो कोई लोग है जो मेंटेन नहीं कर रहे हैं, ऐसा भी डेटा चाहिए मुझे, राइट, तो ऐसा जो कोई काम है जो कॉमन है सबके लिए, इट इज़ नॉट ऑब्जेक्ट स्पेसिफिक, तो क्या करोगे आप, यूज़ करो स्टैटिक, स्टैटिक मेथड, दूसरा मुझे आप कोई हर एक ऑब्जेक्ट को क्या करना है, खुद का एक्सेल में से क्या करना है,
आपको लेट से कोई ट्रांजेक्शन आपको अपलोड करना है, डाउनलोड करना है, एक्सेल फाइल अपलोड डाउनलोड, ये क्या हो गया आपका, ये कॉमन टास्क है। तो एक्सेल में से कैसे डेटा रीड करना होगा, कैसे राइट करना होगा, ये कॉमन फंक्शनलिटी है, तो सबको चाहिए वाली। लेट से आपको कोई एक कन्वर्जन करना है आपका डेटा, लेट से कोई डॉक्यूमेंट में आपको कन्वर्ट करना है उसे पीडीएफ में, तो ये जो लॉजिक है सारे ऑब्जेक्ट्स यूज करने वाले हैं, सबको चाहिए ये वाला कि आपका कोई फंक्शनलिटी है, तो वो वाला कोड आप क्या करोगे स्टैटिक। जिनको भी चाहिए कि आपको क्या चाहिए, आपको इनपुट दो एक्सेल फाइल और आपको आउटपुट मिलेगा पीडीएफ, तो ये फंक्शनलिटी कॉमन है। तो ऐसा फंक्शनलिटी आप क्या करते हो, ऐसे यूटिलिटी मेथड्स बनाते हो, उनको क्या बोलते हैं यूटिलिटी मेथड्स, उनको आप बोलते हो स्टैटिक मेथड्स, यू कॉल देम स्टैटिक मेथड्स। ये हुए एक यूज केस। तो मोस्टली आप स्टैटिक मेथड्स यूज करोगे, मोस्ट ऑफ द स्टैटिक मेथड्स यू विल यूज टू मेंटेन अ कॉमन फंक्शनलिटी, यू विल यूज स्टैटिक मेथड्स टू मेंटेन अ कॉमन फंक्शनलिटी, राइट। और इंस्टेंस मेथड का यूज करके आप क्या करोगे, क्या मेंटेन करोगे, ऑब्जेक्ट स्पेसिफिक फंक्शनलिटी यू विल मेंटेन दैट, ठीक है। चलो लेट्स क्विकली सी दैट व्हाट इज अ मेथड, वी विल सी ओनली लिटिल पार्ट ऑफ द मेथड टुमारो इन डिटेल, वी आर गोइंग टू एक्सप्लोर अबाउट टाइप्स, इंस्टेंस मेथड एंड स्टैटिक मेथड। सो व्हाट इज अ मेथड, यस कैन समवन टेल मी, ओके इट इज ए ग्रुप ऑफ और सेट ऑफ ग्रुप ऑफ इंस्ट्रक्शंस, मेरा दो वर्ड है स्ट्रक्चर और ये कंस्ट्रक्टर इंस्ट्रक्शन, इनका स्पेलिंग ही गलत है मेरा हमेशा। इट इज अ ग्रुप ऑफ इंस्ट्रक्शंस विच आर इनक्लोज्ड, विच आर इनक्लोज इनसाइड द कर्ली ब्रेसेस। इट इज अ ग्रुप ऑफ इंस्ट्रक्शंस वी हैव विच आर इंक्लूड इन साइड द कर्ली ब्रेसेस टू कंप्लीट अ टास्क, टू कंप्लीट अ टास्क विच हैज नेम, विच हैज नेम कैन रिटर्न, कैन एक्सेप्ट इनपुट एंड रिटर्न सम आउटपुट। सिंटैक्स हाउ डू वी राइट दैट, सो देखो पहले तो आप क्या करोगे, जो भी स्टेटमेंट्स लिखना है, कोई टास्क होगा एडिशन सब्सट्रैक्शन जो भी होगा, उसे आप लिखोगे कर्ली ब्रेसेस के अंदर, यू लाइट देम इन साइड द कर्ली ब्रेसेस, देन यू लाइट अ नेम, दिस इज द मेथड नेम, मेथड नेम लिखोगे आप, उसके बाद आप उसको कुछ इनपुट पैरामीटर्स दे सकते हो, ये ऐसे कंपलसरी है क्या देना, नहीं है, इट इज़ अप टू यू कि क्या टास्क कंप्लीट करना है आपको। फिर बाद में आप आउटपुट भी दे सकते हो, यहाँ पर रिटर्न टाइप भी लिख सकते हो, ये होता है। तो आपके पास मैंने अब लास्ट टाइम ही बोला था डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेथड्स, मेथड्स विच विल एक्सेप्ट इनपुट, विच विल एक्सेप्ट आउट, विच विल प्रोवाइड आउट, तो बहुत सारे ऐसे टास्क हैं इनपुट भी एक्सेप्ट करेंगे और आउटपुट भी देंगे, बहुत सारे ऐसे टास्क होंगे जिसमें आपको आउटपुट भी नहीं मिलेगा और इनपुट भी नहीं देना पड़ेगा, बहुत सारे ऐसे टास्क हो सकते हैं जहाँ पे इनपुट देना है लेकिन आउटपुट नहीं मिलेगा, कुछ लाइंस एग्जीक्यूट होगी, बहुत सारी बार ऐसे होगा कि आप इनपुट नहीं देगो लेकिन कुछ यू विल गेट सम आउटपुट, राइट। दीज आर डिफरेंट टाइप्स ऑफ मेथड्स वी हैव।
ठीक है, लेट्स ट्राई टू अंडरस्टैंड दिस. सो मेथड्स सिंटैक्स, विल ट्राई टू अंडरस्टैंड सिंटैक्स. फर्स्ट ऑफ ऑल विल हैव अ रिटर्न टाइप, देन फॉलोड बाय मेथड नेम, फॉलोड बाय इनपुट, कर्ली ब्रेसेस एंड सेट ऑफ स्टेटमेंट्स. एग्जाम्पल, लेट से मुझे कोई मेन मेथड में आपने बहुत बार देखा, लेट से मुझे कोई एडिशन ऑफ टू नंबर्स लिखना है. इंट एड, ये हो गया. इंट क्या हो गया? ये मेथड, जो भी टास्क, आप टास्क का नाम क्या हो गया? एड, एडिशन. और ये इनपुट लेगा दो नंबर, इंट नंबर वन, इंट नंबर टू. और ये टास्क कंप्लीट करने के बाद आपको मिलेगा आउटपुट. तो इंट हमने रिटर्न स्टेटमेंट देखा था, इट विल रिटर्न द वैल्यू सम ऑफ नंबर वन एंड नंबर टू. देर आर टू टाइप्स ऑफ मेथड्स, वन इज इंस्टेंस मेथड्स एंड स्टैटिक मेथड. सो दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ इंस्टेंस मेथड, दिस इज द एग्जाम्पल ऑफ इंस्टेंस मेथड. सो यू कैन राइट दिस, मेथड्स आर क्रिएटेड विदाउट स्टैटिक कीवर्ड. स्टैटिक मेथड्स आर क्रिएटेड विद स्टैटिक कीवर्ड, विद स्टैटिक कीवर्ड. So how do I create a static method? Just you want to create a static method, you have to just write like this. So before that you have to just write static. और इंस्टेंस मेथड कैसे बनाएंगे विदाउट दिस? ठीक. सो टुमारो विल सी डेमोज, कपल ऑफ डेमोज ऑन दिस मेथड पार्ट. विल सी कपल ऑफ असाइनमेंट्स एंड विल ट्राई टू इम्प्लीमेंट द मेथड पार्ट टुमारो. ठीक है.